पंछियों की कुछ ऐसी आवाज जो आपको एक बार जरूर सुननी चाहिए, और लास्ट वाली तो नंबर 1 सबसे पहले आता है शुबिल। इसकी आवाज ऐसी है कि कोई बंदा मशीन गन चला रहा हो। नंबर 2 पिया एक ऐसी बर्ड है जिसकी आवाज सुनकर लगता है कि कोई एम्बुलेंस आ रही है। नंबर 3 कीवी। इसकी आवाज पक्षी की कम डायनासोर की ज्यादा लगती है। पक्षियों की ऐसी आवाज सुनने के लिए सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट में पार्ट 2 भी लिख देना।